दुनिया में कुछ सरजमीनें ऐसी हैं जिन्हें देखकर महसूस होता है कि कुदरत ने उन्हें अपने हाथों से तराशा है। ऐसी ही एक सरजमीन है अफगानिस्तान। बुलंद और बाला पहाड़, बर्फ से ढकी चोटियां, सरसब्ज वादियां, नीले आसमान, पुरसुकून झीलें और सदियों पुरानी सकाफत। अफगानिस्तान को अक्सर इसकी तारीख और हालात के हवाले से जाना जाता है, लेकिन इस मुल्क का एक दूसरा चेहरा भी है। एक ऐसा चेहरा जो कुदरती हसन, खामोश वादियों और हैरत अंगेज मनाजिर से भरा हुआ है। आज हम सफर करेंगे अफगानिस्तान के उन खूबसूरत मकामात की तरफ जहां कुदरत अपनी पूरी शान के साथ नजर आती। अफगानिस्तान का बड़ा हिस्सा पहाड़ी इलाकों पर मुश्तमिल है और यहाँ के पहाड़ इस मुल्क की शनाख्त का एक अहम हिस्सा है। उन पहाड़ों में सबसे नुमाया नाम है हिंदूकश। हिंदूकश का पहाड़ी सिलसिला अफगानिस्तान के वसी इलाकों से गुजरता है और इसके बुलंद पहाड़ दूर तक फैले हुए नजर आते हैं। सर्दियों में जब बर्फ उन पहाड़ों को सफेद लिबास पहना देती है तो मंजर किसी खूबसूरत पेंटिंग से कम नहीं लगता। सीन, बर्फ से ढकी चोटियों पर सूरज की रोशनी। सुबह के वक्त सूरज की पहली किरणें जब बर्फ पोश चोटियों पर पड़ती हैं तो पहाड़ सुनहरी रंग में तब्दील होते दिखाई देते हैं। यही वो लम्हात हैं जो अफगानिस्तान के कुदरती हसन को यादगार बना देते हैं। ऊंचे पहाड़ों के दरमियान फैली हुई ये वादी अपनी कुदरती खूबसूरती के लिए मशहूर है। यहाँ बहता हुआ दरियाए पंजशेर पहाड़ों और वादी के मनाजिर में एक खूबसूरत इजाफा करता है। सीन, दरिया के साथ सफर करती गाड़ी, पहाड़ी रास्ता। दरिया के किनारे आबाद छोटे छोटे गांव और पहाड़ों के दरमियान बने रास्ते इस इलाके को एक मुनफरिद मंजर पेश करते हैं। पंजशेर में मौसम के साथ मंजर भी बदलता रहता है। गर्मियों में सब्ज पहाड़ और बहते पानी, जबकि सर्दियों में बर्फ पोश पहाड़ एक अलग ही दुनिया दिखाते हैं। अफगानिस्तान के वस्ती हिस्से में वाक़े बामियान कुदरती और तारीखी अहमियत रखने वाला इलाका है। यहाँ वसी वादियाँ, बुलंद पहाड़ और कदीम आसार एक दूसरे के साथ नजर आते हैं। बामियान का मंजर खास तौर पर गुरूब आफ्ताब के वक्त इंतहाई दिलकश दिखाई देता है। सिन और वब्तसोर, जब सूरज पहाड़ों के पीछे छुपने लगता है तो आसमान के रंग बदलने लगते हैं। सुनहरी रोशनी, सुर्ख पहाड़ और खामोश वादी एक ऐसा मंजर पेश करते हैं जिसे देखकर इंसान कुछ देर के लिए खामोश हो जाता है। बामियान सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि अफगानिस्तान की तारीख और कुदरती हसन का एक खूबसूरत इम्तिजाज है। चलते हैं अफगानिस्तान के मशरकी हिस्से की तरफ जहां पहाड़ों के दरमियान एक निस्बतन मुख्तलिफ दुनिया नजर आती है। ये है नूरिस्तान। बुलंद पहाड़, घने दरख्त, बहते चश्मे और सरसब्ज वादियां नूरिस्तान के कुदरती हसन को मुनफरिद बनाती है। ये इलाका हिंदूकश के पहाड़ी निजाम का हिस्सा है और यहाँ के मनाजिर अफगानिस्तान के खुश्क इलाकों से बिल्कुल मुख्तलिफ दिखाई देते हैं। यहाँ पानी की आवाज, दरख्तों की सरसराहट और पहाड़ों की खामोशी मिलकर एक ऐसा माहौल पैदा करते हैं जैसे इंसान किसी कुदरती दुनिया में दाखिल हो गया हो। अफगानिस्तान को सिर्फ बर्फानी पहाड़ों और सरसब्ज वादियों से नहीं पहचाना जा सकता। इस मुल्क में वसी खुश्क इलाके और सहरा भी मौजूद हैं। जुनूबी और मगरबी अफगानिस्तान के कई इलाकों में दूर दूर तक फैली खुश्क जमीन, रेतले मैदान और गर्म हवाई एक बिल्कुल मुख्तलिफ मंजर पेश करती है। यहाँ सब्ज पहाड़ों की जगह सुनहरी और भूरे रंग के वसी मैदान नजर आते हैं। सहरा की खामोशी में भी एक खास खूबसूरती होती है। दिन के वक्त सूरज की रोशनी जमीन को सुनहरी रंग देती है और रात के वक्त साफ आसमान पर सितारेज खामोश दुनिया को एक अलग ही हसन अता करते हैं। अफगानिस्तान के वस्ती हिस्से में वाक़े बामियान अपनी कुदरती और तारीखी अहमियत के बाइस दुनिया भर में मशहूर है। बामियान की वादी बुलंद पहाड़ों और वसी मैदानों से घिरी हुई है। मौसम बदलने के साथ यहाँ का मंजर भी बदल जाता है। सर्दियों में पहाड़ बर्फ से ढक जाते हैं, जबकि बिहार और गर्मियों में वादी के मैदान सब्ज रंग इख्तियार कर लेते हैं। बामियान का नाम बुद्ध के तारीखी मुजस्समों के हवाले से भी दुनिया भर में जाना जाता है। आज उन मुजस्समों के मकामात तारीखी वर्से की हैसियत रखते हैं और अफगानिस्तान की कदीम तहजीब की याद दिलाते हैं। लेकिन बामियान की खूबसूरती सिर्फ तारीख तक महदूद नहीं। यहाँ के वसी पहाड़ी मनाजिर, लअसमान, खामोश वादी और कुदरती माहौल इसे एक मुनफरिद मकाम बनाते हैं। अब हमारा सफर हमें अफगानिस्तान के एक ऐसे मकाम पर ले जाता है जिसे देखकर शायद पहली नजर में यकीन करना मुश्किल हो कि ये अफगानिस्तान है। ये है बंदन अमीर। बामियान के इलाके में वाक़े बंदन अमीर अपनी खूबसूरत नीली अहलों के लिए मशहूर है। पहाड़ों के दरमियान मौजूद ये झीलें अपने गहरे नीले पानी और कुदरती चट्टानी साख्त की वजह से एक शानदार मंजर पेश करती है। सूरज की रोशनी जब पानी की सतह पर पड़ती है तो झील का रंग मजीद दिलकश दिखाई देता है। यहाँ खामोशी भी अपनी एक जुबान रखती है। पानी की लहरें, पहाड़ों की खामोशी और खुला आसमान, सब मल्लर इसा मंजर बनात, जिसे कैमरा तो महफूज कर सकता है। लुनशाइद अल्फाज़ वूर तरहबीन नरसा। बंदन अमीर अफगानिस्तान के कुदरती खजानों में एक खास मकाम रखता है।
यहाँ नीले रंग की एलों का एक खूबसूरत सिलसिला पहाड़ों के दरमियान मौजूद है। पानी का गहरा नीला रंग और इसके गिर्द मौजूद खुश्क पहाड़ एक हैरत अंगेज तजाद पैदा करते हैं। धूप में झील का पानी मुख्तलिफ रंगों में चमकता दिखाई देता है। ये मकाम अफगानिस्तान के कुदरती हसन की एक बेहतरीन मिसाल है। यहाँ खामोशी, पहाड़ और पानी मिलकर ऐसा मंजर बनाते हैं जिसे कैमरे की आंख में महफूज करना किसी भी नेचर फिल्म साज के लिए एक खूबसूरत तजर्बा हो सकता है। अफगानिस्तान के मशरकी हिस्से में नूरिस्तान का खित्ता अपने पहाड़ी और कुदरती मनाजिर के लिए मशहूर है। यहाँ बुलंद पहाड़ों के दरमियान सब्ज वादियां और दरख्त नजर आते हैं। पहाड़ों से आने वाला पानी छोटे दरियाओं और नदी नालों की शक्ल इख्तियार कर लेता है। मौसम बहार और गर्मियों में यहाँ के बाज इलाके सब्ज चादर ओढ़ लेते हैं। पहाड़ों के दरमियान छोटे छोटे घर और आबादियां कुदरती माहौल के साथ एक खूबसूरत मंजर बनाती हैं। नूरिस्तान हमें अफगानिस्तान के एक ऐसे हिस्से से मुतारफ कराता है जहाँ पहाड़ी जिंदगी और कुदरत एक दूसरे के बहुत करीब है। अफगानिस्तान के वस्ती हिस्से में वाक़े बामियान अपनी कुदरती और तारीखी अहमियत के बाइस दुनिया भर में मशहूर है। बामियान की वादी बुलंद पहाड़ों और वसी मैदानों से घिरी हुई है। मौसम बदलने के साथ यहाँ का मंजर भी बदल जाता है। सर्दियों में पहाड़ बर्फ से ढक जाते हैं, जबकि बिहार और गर्मियों में वादी के मैदान सब्ज रंग इख्तियार कर लेते हैं। बामियान का नाम बुद्ध के तारीखी मुजस्समों के हवाले से भी दुनिया भर में जाना जाता है। आज उन मुजस्समों के मकामात तारीखी वर्से की हैसियत रखते हैं और अफगानिस्तान की कदीम तहजीब की याद दिलाते हैं। लेकिन बामियान की खूबसूरती सिर्फ तारीख तक महदूद नहीं। यहाँ के वसी पहाड़ी मनाजिर, लअसमान, खामोश वादी और कुदरती माहौल इसे एक मुनफरिद मकाम बनाते हैं। अफगानिस्तान के मशरकी हिस्से में नूरिस्तान का खित्ता अपने पहाड़ी और कुदरती मनाजिर के लिए मशहूर है। यहाँ बुलंद पहाड़ों के दरमियान सब्ज वादियां और दरख्त नजर आते हैं। पहाड़ों से आने वाला पानी छोटे दरियाओं और नदी नालों की शक्ल इख्तियार कर लेता है। मौसम बहार और गर्मियों में यहाँ के बाज इलाके सब्ज चादर ओढ़ लेते हैं। पहाड़ों के दरमियान छोटे छोटे घर और आबादियां कुदरती माहौल के साथ एक खूबसूरत मंजर बनाती हैं। नूरिस्तान हमें अफगानिस्तान के एक ऐसे हिस्से से मुतारफ कराता है जहाँ पहाड़ी जिंदगी और कुदरत एक दूसरे के बहुत करीब है। अफगानिस्तान को अगर सिर्फ पहाड़ों और खुश्क जमीनों का मुख समझा जाए तो ये इसकी मुकम्मल तस्वीर नहीं। बिहार के मौसम में अफगानिस्तान के कई इलाके रंगों से भर जाते हैं। सब्ज पहाड़ों के दरमियान खुलते हुए फूल, दरख्तों पर नई कोम्पले और वादियों में बहता पानी, ये सब मिलकर कुदरत का एक खूबसूरत मंजर पेश करते हैं। कुछ इलाकों में फूलों के खेत दूर तक फैले दिखाई देते हैं। सुबह की ठंडी हवा और पहाड़ों के दरमियान परिंदों की आवाजें इस माहौल को मजीद खूबसूरत बना देती हैं। कुदरत का ये रूप हमें बताता है कि एक ही सरजमीन मुख्तलिफ मौसमों में कितनी मुख्तलिफ नजर आ सकती है। अफगानिस्तान की खूबसूरती का जिक्र हो और हिंदूकश का नाम न आए, ये मुमकिन नहीं। हिंदूकश पहाड़ी सिलसिला अफगानिस्तान के कुदरती मंजरनामे का एक अहम हिस्सा है। यहाँ बुलंद पहाड़, गहरी वादियां और बर्फ पोश चोटियां एक ऐसा मंजर पेश करती हैं जिसे देखकर इंसान कुदरत की अजमत को महसूस करता है। सर्दियों में कई पहाड़ी इलाके बर्फ की सफेद चादर ओढ़ लेते हैं और जब मौसम बहार आता है तो यही इलाके सब्जा, फूलों और ताजा हवा से भर जाते हैं। पहाड़ों के दरमियान छोटी छोटी बस्तियां और दूर तक जाती हुई सड़कें इस मंजर को मजीद दिलकश बना देती हैं। ये पहाड़ सिर्फ खूबसूरती ही नहीं रखते बल्कि अफगानिस्तान की जोग्राफियाई शनाख्त का भी अहम हिस्सा है। अफगानिस्तान की खूबसूरत वादियों में पंजशेर एक नुमाया मकाम रखती है। बुलंद पहाड़ों के दरमियान फैली ये वादी अपने कुदरती मनाजिर के लिए मशहूर है। पंजशेर दरिया वादी के दरमियान बहता हुआ एक खूबसूरत मंजर पेश करता है। दरिया का साफ पानी, इर्द गिर्द के पहाड़ और वादी की हरियाली मिलकर एक ऐसा मंजर बनाते हैं जो देखने वाले को अपनी तरफ मुतवज्जे करता है। यहाँ सुबह के वक्त पहाड़ों पर पड़ने वाली सूरज की पहली किरणें और शाम के वक्त आसमान के बदलते रंग वादी को मजीद खूबसूरत बना देते हैं। पंजशेर हमें ये याद दिलाती है कि कुदरत का हसन सिर्फ बड़े शहरों में नहीं बल्कि खामोश वादियों में भी छुपा होता है। अफगान मुआशरे में खानदान और बरादरी को खास अहमियत हासिल है। मुख्तलिफ इलाकों और कौमों में रस्म और रिवाज मुख्तलिफ हो सकते हैं, लेकिन बुजुर्गों का एहतराम, खानदान से वाबस्तगी और मेहमान की इज्जत आम सकाफती अक़दार में शामिल है। अफगानिस्तान में पश्तो और दुरी समेत कई जुबानें बोली जाती हैं। यही लिसानी और इलाकाई तनव्वो अफगानिस्तान की सकाफत को मजीद खूबसूरत बनाता है। देही इलाकों में आज भी रिवायती तर्ज जिंदगी के कई रंग देखने को मिलते हैं, जहां लोग अपनी मकामी रवायात और नस्लों से चली आने वाली रसूमात को बरकरार रखते हैं। अफगानिस्तान का रिवायती लिबास भी यहाँ की सकाफत की एक नुमाया अलामत है। मर्दों में शलवार कमीज, वास्कट और मुख्तलिफ इलाकों में रिवायती टोपियां आमतौर पर देखी जाती हैं, जबकि ख्वातीन के लिबास में मकामी कढ़ाई, खूबसूरत रंग और इलाकाई अंदाज नुमाया होते हैं। अफगान लिबास में सिर्फ खूबसूरती ही नहीं बल्कि इलाके, मौसम और मकामी रवायात की झलक भी नजर आती है। अफगानिस्तान को सिर्फ पहाड़ों की सरजमीन समझना दुरुस्त नहीं। यहाँ कई दरिया,
झीलें और आबी ज़खायर भी मौजूद हैं जो मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों की खूबसूरती में इजाफा करते हैं। दरी आबिल, दरी अनुजशर और दीगर दरिया मुख्तलिफ वादियों से गुजरते हुए जमीन को जिंदगी फराहम करते हैं। पानी का बहाव, पहाड़ों की खामोशी और किनारों पर मौजूद सब्जा इस क़दरत इम्तिज़ाज बनात जो देखने वालों को अपनी तरफ मुतवज्जे करता है। अफगानिस्तान की ऐलों में बंदन अमीर का नाम खास तौर पर काबिल जिक्र है। अफगानिस्तान में मौसम बिहार कुदरत के रंगों को मजीद नुमाया कर देता है। सर्दियों के बाद जब बर्फ पिघलती है और बारिशें जमीन को सैराब करती हैं, तो कई इलाकों में सब्जा फैलने लगता है। पहाड़ों के दामन में घास, दरख्तों पर फूल और खेतों में नई फसलें मनाजिर को तब्दील कर देती है। अफगानिस्तान के कई देही इलाकों में बिहार का मौसम जिंदगी की नई उम्मीद की अलामत महसूस होता है। गांव के रास्ते, खेत, पहाड़ और दूर तक फैला हुआ सब्ज मंजर, ये सब मिलकर अफगानिस्तान की एक नर्म और खूबसूरत तस्वीर पेश करते हैं। हमारा सफर अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल की तरफ है। काबुल एक कदीम शहर है जिसने तारीख के मुख्तलिफ अदवार देखे हैं। शहर के आसपास मौजूद पहाड़ काबुल के मंजर को एक खास शनाख्त देते हैं। काबुल में कदीम बाजार, मसाजिद, तारीखी मकामात और जदीद शहरी जिंदगी एक दूसरे के साथ नजर आती है। ये शहर अफगानिस्तान की सकाफत, तिजारत और शहरी जिंदगी का एक अहम मरकज है। काबुल के बाजारों में मुख्तलिफ किस्म की रिवायती अशिया, कपड़े, दस्तकारी और मकामी मसनूआत नजर आती हैं। यहाँ की गलियों में चलते हुए अफगानिस्तान की रोजमर्रा जिंदगी को करीब से महसूस किया जा सकता है। अफगानिस्तान की खूबसूरती सिर्फ पहाड़ों और वादियों में नहीं, इसकी असल खूबसूरती के लोगों, सकाफत और रवायात में भी नजर आती है। अफगानिस्तान मुख्तलिफ नस्ली और लिसानी गिरोहों का घर है और हर खित्ते की अपनी रवायात, लिबास, मूसीकी और खाने हैं। रिवायती अफगान लिबास खास तौर पर अपनी खूबसूरत कढ़ाई और रंगों की वजह से मशहूर है। अफगान दस्तकारी में कालीन, कढ़ाई, लकड़ी का काम और दीगर रिवायती फनून शामिल हैं। अफगान खानों में भी मुख्तलिफ इलाकों के जायके नजर आते हैं। अफगानिस्तान की कहानी सिर्फ मुश्किलात की कहानी नहीं, ये पहाड़ों की कहानी भी है, ये दरियाओं की कहानी है, ये वादियों, झीलों, बाजारों, गांव और कदीम तहजीबों की कहानी है। ये उन लोगों की कहानी है जो नस्लों से उन पहाड़ों और वादियों में जिंदगी गुजारते आए हैं। जब हम अफगानिस्तान को सिर्फ एक खबर के तौर पर देखते हैं तो हम इस मुल्क की एक बहुत छोटी तस्वीर देखते हैं, लेकिन जब हम इसके पहाड़ों, इसके दरियाओं, इसकी वादियों, इसके तारीखी मकामात और इसकी सकाफत को देखते हैं तो अफगानिस्तान की एक बिल्कुल मुख्तलिफ तस्वीर हमारे सामने आती है। एक ऐसी तस्वीर जिसमें कुदरत की अजमत भी है, तारीख की गहराई भी, सकाफत के रंग भी और मुस्तकबिल की उम्मीद भी। शायद अफगानिस्तान की सबसे बड़ी खूबसूरती यही है कि सख्त पहाड़ों और दुश्वार हालात के बावजूद इसकी जमीन अपनी खूबसूरती को आज भी संभाले हुए है। अफगानिस्तान के कई दरिया और चश्मे इसकी कुदरती जिंदगी का अहम हिस्सा हैं। पहाड़ों से निकलने वाला पानी वादियों से गुजरता हुआ आगे बढ़ता है। ये पानी न सिर्फ जमीन को जिंदगी देता है बल्कि कई इलाकों की आबादी और ज़राअत के लिए भी अहम है। पहाड़ों के दरमियान बहता हुआ दरिया एक ऐसा मंजर पेश करता है जिसमें कुदरत की ताकत और खूबसूरती दोनों नजर आती है। कभी पानी पत्थरों के दरमियान से तेजी से गुजरता है और कभी पुरसुकून अंदाज में वादी के बीच से बहता है। यही दरिया और चश्मे अफगानिस्तान के कई इलाकों को जिंदगी और खूबसूरती अता करते हैं। अफगानिस्तान के पहाड़ी इलाकों में तुलू और गुरूब आफ्ताब के मनाजिर खास तौर पर खूबसूरत होते हैं। सुबह जब सूरज पहाड़ों के पीछे से निकलता है तो पहले पहाड़ों की चोटियों पर रोशनी पड़ती है, फिर आहिस्ता आहिस्ता पूरी वादी रोशन हो जाती है। शाम के वक्त मंजर इसके बरक्स होता है। सूरज आहिस्ता आहिस्ता उफुक के करीब जाता है और पहाड़ों पर सुनहरी रोशनी फैल जाती है। कुछ ही लम्हों बाद आसमान के रंग बदलने लगते हैं। ये कुदरत का ऐसा मंजर है जिसे देखने के लिए किसी मसनूई रोशनी आ सजावट की जरूरत नहीं। हरात अफगानिस्तान के तारीखी शहरों में एक अहम मकाम रखता है। ये शहर सदियों से इल्म, सकाफत, तिजारत और फिन तामीर का मरकज रहा है। हरात की तारीखी इमारतों में इस्लामी फिन तामीर के खूबसूरत नमूने देखने को मिलते हैं। कदीम बाजार, तारीखी मस्जिदें और रिवायती इमारतें शहर के माजी की याद दिलाती हैं। यहाँ की सकाफती विरासत अफगानिस्तान की मजमूई शनाख्त का एक अहम हिस्सा है। अगर हम अफगानिस्तान को एक तस्वीर समझें तो इस तस्वीर में बेशुमार रंग मौजूद हैं। सफेद बर्फ, नीला आसमान, सब्ज वादी, सुनहरी मैदान, नीला दूरी, खुदी मुशर, रवाती बाजार और पहाड़ों के दामन में आबाद छोटे छोटे गांव। ये तमाम रंग मिलकर अफगानिस्तान को एक मुनफरिद मुल्क बनाते हैं। अफगानिस्तान की खूबसूरती का सबसे बड़ा राज शायद यही है कि यहाँ कुदरती मनाजिर एक दूसरे से बहुत मुख्तलिफ है। एक तरफ बुलंद हिंदूकश है, दूसरी तरफ बामियान की वसी वादी, कहीं पंजशेर का दरिया है, कहीं नूरिस्तान के सब्ज पहाड़, कहीं बदख्शा की बुलंद वादियाँ और कहच वाखान की खामोश सरजमीन।
اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل ارتھ ایکسپلورر نیچر کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔